डॉक्टर साहब इनका खांसी तो पता नहीं। अरे वहाँ कहाँ चले गए भाई? नीचे उतरो, नीचे उतरो। अरे यार पप्पा तू का करा था कम से कम दवाइया तो सही से करावे दियो। आगे पप्पा। अरे वहाँ का अरे यार मेरे पीछे कहाँ से आई? अरे तुम यहाँ आओ, यहाँ आओ। तो यहाँ नहीं से कोई पाई का। अरे तो कम से कम है तो शांत रहा करो। आया है यार अरे अंदर आ दूसरे। कौन सा खांसी है भाई? इनका खुजली खांसी है। इधर आओ, इधर आओ, बाहर निकलो। बताइए यार ये तबाह कर देते हैं यार। बैठो बैठो, खांसी हो ना, खांसी हो ना, एकदम से चुपान रहा। अरे यार इनका खांसी देख के लग रहा है, ऐसा लग रहा है मुंह से फेफड़ा बाहर आ जाएगा। एक काम करो, इनको प्राइवेट वार्ड में लेके चलो, वहाँ पूरा चेकअप करेंगे। ठीक है डॉक्टर साहब। चलो पप्पा चलो। यहाँ लेटाओ, यहाँ। हाँ पकड़े। अरे यार तुम इधर आ। अरे यार, यार अरे मेरा मरीज है भाई, तुम क्या कर रहे हो यार? उनका पीछे का पड़ा हो। अरे यार ये कहाँ से आई गई खसिया यार? एकदम से तो यार का पौरान में एकदम से लेटो लेटो यार तुम यार। ए यार, अरे हम डॉक्टर हैं भाई, हम डॉक्टर हैं, मत परेशान। यार कौन है? कहां निकाल? छोड़ो छोड़ो छोड़ो। कहां गए पप्पा? अरे यार उसको भी लेके गायब हो गया भाई, मेरी मरीज है यार। अरे वो कार पे है यार। पापा तू कब उड़ान यार नहीं ले भाई भाई उड़ा था। तुमको मेरा हॉस्पिटल बर्बाद। अरे यार कहाँ गए पापा? अरे यार वहाँ है कहाँ? अरे यार पापा उतारो यार, तू इन्हें लेके कहाँ कहाँ भाग जा?